भाई देखिए, ऑफ रोड में कॉइन कॉइन से ही आपकी ब्लूप्रिंट मतलब फाउंड है ना। तो ये आपका कहना क्या जाता है कि ये जैसे ये कार इसमें बने तो ये कार इतनी इकट्ठी करनी पड़ेगी। चलो भाई, जो आपके सामने पहाड़ी में देख रही है ना, चलो लेके आते हैं उसे। भाई ये ना सुना कि पानी में डूब जाओगे, ये वाटर में कोई दिक्कत नहीं है। भाई मॉर्निंग हो चुकी है, आप सभी को देख रहे होंगे। भाई ये 10 कर लूंगा तो मेरे को ये कार मिल जाएगी, समझ रहे हो ना। आप भी लोग कर सकते हो इसमें ये, लेकिन इतनी बेस्ट ये लंबोर्गिनी है उतनी बेस्ट कोई भी नहीं। सबसे बेस्ट लंबोर्गिनी, समझ रहे हो ना। वही फर्स्ट वाली, मैं क्योंकि ट्राई कर चुका हूँ वो सब कार। एक और फ़ोन में कुछ नहीं है भाई साहब, बस एक है वो है लंबोर्गिनी टाइप की, वो बहुत अच्छी कार है। बता दे 70% ब्लूप्रिंट फाउंड। ये एक दीवार है। ये साला अपने से बताने लगता है कि ये कर ले वो कर ले। चलो भाई, बोर हो चुके हैं यहाँ पर, अब सिटी की तरफ चलते हैं। थोड़े भाई बीपी फाउंड करने की यही तरीका है। मैं इसलिए ज़्यादा मन नहीं कर रहा मेरे फ़ोन का, क्योंकि दिस इज़ द बेस्ट कार। इसको मॉडिफाई बस करवा लो और फिर सब कुछ बढ़िया ही है। चलो भाई इधर से ही चलते हैं। भाई अपने पास पैसे नहीं है ना। ये साला सब झूठ है, इसको मत क्लिक करो तभी ठीक है। साला सब झूठ है, मैं ट्राई कर चुका भाई। साला बीच में चलाओ, बहुत अच्छा चलेगा।
भाई। और वीडियो जिस तरीके से बनना है भाई, उस तरीके से लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब। और पसंद आए तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है भाई, बात को समझो, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। ओनली योर माइंड, अगर आपका माइंड कहता है दिस इज गुड पर्सन, तब आप करो ना। जब आपका मन करे तभी करना, सोच समझ लेना। मैं आगे ऐसे बहुत वीडियो देते जाऊंगा आप लोगों को। भाई यार हमें कहा चल तो ट्राई कर लेते हैं, मेरे पास पैसे नहीं है भाई। वही क्या भाई, पॉइंट्स तो लिए ना भाई, समझ रहे हो, आदत से पड़ गए हैं। आप भी को पड़ जाएगी, बस आप मन लगा खेलो। सब लाइफ इज योर चॉइस। सब ये भाई, इसको कंप्लीट करने के बाद अपन लोग चलेंगे कार गैरेज और देखेंगे अपने पास पैसे की नहीं। अपन लोग को कार खरीदने की नहीं है, कार खरीदना नहीं है, ओनली मॉडिफाई। बेवकूफ़ी हो रही है मेरे साथ। भाई तरीका सिंपल सा है, बस पॉइंट क्लिक क्लिक द पॉइंट, अपने मंजिल तक खुद पहुंचाओगे। लेकिन उस हिसाब से आपको हैंडल कंट्रोल भी अच्छी तरीके से करना पड़ेगा। दिस इज एक्सलेंस। ओके भाई।
आपको देखने मिल रहा है नाइट हो चुकी है और अब हम चलेंगे। अपन लोग कहाँ चलने का, अपन लोग को गैरेज में चलेंगे। गैरेज किधर है? देखते अपन लोग कितने पैसा किधर है। Oh shit. खाना पीना हुआ है? तभी खाना पीना होगा, तभी सोओगे हैं? बस सो रहे। एक ठो बोतल